ऐसा करके आप भी अपने टॉर्च को फ्री में रिपेयर कर सकते हो। आज हमारे पास आता है एक टॉर्च रिपेयर होने जो जल नहीं रहा था और चार्ज भी नहीं ले रहा था। जल्दी से इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद पता चला कि इसका बैटरी ख़राब है। बैटरी को किसी चीज़ से मारेंगे तो ओके हो जाएगा। इमरजेंसी में ऐसा करना ठीक है, पर ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा ये, इसलिए हम बैटरी को चेंज कर देंगे, नया बैटरी लगाएंगे और सोल्ड कर देंगे। बैटरी को चेंज करने के बाद इसको हम अच्छी तरह से बॉडी में बिठा लेंगे और स्क्रू से टाइट कर देंगे। टॉर्च हमारा अच्छी तरह से जल रहा है। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर दो।